अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट आदिल और आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम HVAC इंटरव्यू क्वेश्चंस एंड आंसर के पार्ट नंबर 5 के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आपने पार्ट 1 से पार्ट 4 तक नहीं देखे तो इस वीडियो के नीचे दोस्तों मैं आपको उन वीडियोस का लिंक दे दूंगा, तो आप वो भी जाकर दोस्तों देख लें ताकि दोस्तों आपको जो है फ्यूचर में उनसे भी कुछ फ़ायदा हासिल हो जाए। तो आज दोस्तों हम पार्ट नंबर 5 के बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं या इस वीडियो पर पहली बार आ रहे हैं तो इस वीडियो के नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब लिखो मिलेगा, आपने उस पर क्लिक कर देना है और साथ दोस्तों बेल आइकन भी होगा, आपने उसको भी प्रेस कर देना है ताकि मेरी जो भी दोस्तों नई वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दोस्तों 1 है, विच मेटल कॉइल इज बेटर फॉर हीट ट्रांसफर। कौन से मेटल की कॉइल हीट ट्रांसफर के लिए अच्छी है? ऑप्शन ए एल्युमिनियम कॉइल, ऑप्शन बी कॉपर कॉइल, ऑप्शन सी स्टील कॉइल एंड राइट आंसर इज बी कॉपर कॉइल। क्वेश्चन नंबर 2 टन एयर कंडीशनर रिमूव हीट द रेट ऑफ BTU पर हावर। 2 टन एयर कंडीशनर कितने BTU पर हावर रिमूव करता है? ऑप्शन ए 18,000 BTU पर हावर, ऑप्शन बी 12,000 BTU पर हावर, ऑप्शन सी 24,000 BTU पर हावर एंड राइट आंसर इज सी 24,000 BTU पर हावर। क्वेश्चन नंबर 3, विच पार्ट प्रोड्यूस कूलिंग इफेक्ट इन रेफ्रिजरेशन सिस्टम। रेफ्रिजरेशन सिस्टम में किस पार्ट में कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस होता है? ऑप्शन ए एवापोरेटर, ऑप्शन बी कंडेंसर, ऑप्शन सी कंप्रेसर एंड राइट आंसर इज ए एवापोरेटर। क्वेश्चन नंबर 4, रेफ्रिजरेंट शुड हैव बॉइलिंग पॉइंट। रेफ्रिजरेंट का बॉइलिंग पॉइंट क्या होना चाहिए? ऑप्शन ए लो, ऑप्शन बी हाई, ऑप्शन सी दोनों एंड राइट आंसर इज ए लो। क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट इफेक्ट ऑन कूलिंग इफ सक्शन प्रेशर डिक्रीज इन वेपर कंप्रेशन सिस्टम। अगर वेपर कंप्रेशन सिस्टम में सक्शन प्रेशर कम हो जाए तो कूलिंग पर क्या इफेक्ट पड़ता है? ऑप्शन ए कूलिंग इंक्रीज, ऑप्शन बी कूलिंग डिक्रीज, ऑप्शन सी दोनों एंड राइट आंसर इज बी कूलिंग कम हो जाती है, कूलिंग डिक्रीज। क्वेश्चन नंबर 6, विच रेफ्रिजरेंट इज नॉट एनवायरमेंट फ्रेंडली। कौन सा रेफ्रिजरेंट एनवायरमेंट फ्रेंडली नहीं है? ऑप्शन ए R32, ऑप्शन बी R410A, ऑप्शन सी R22 एंड राइट आंसर इज सी R22। Question number 7, 1 ton ice and 1 ton air conditioner has same cooling effect, is it right? 1 टन बर्फ और 1 टन एयर कंडीशनर का कूलिंग इफेक्ट सेम होता है, क्या ये सही है? ऑप्शन ए यस, ऑप्शन बी नो एंड राइट आंसर इज ए यस। क्वेश्चन नंबर 8, विच एयर कंडीशनर सेव 30% इलेक्ट्रिसिटी पावर। ऑप्शन ए इन्वर्टर AC, ऑप्शन बी नॉन इन्वर्टर AC, ऑप्शन डी दोनों एंड राइट आंसर इज ए इन्वर्टर AC। जी तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। दोस्तों मिलते हैं पार्ट नंबर 6 के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा। अगर कोई भी क्वेश्चन हो नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।